आज हम बात करेंगे टिनाइटिस के बारे में। टिनाइटिस क्या होता है कि आपके कान के अंदर से आवाज आना, बाहर कोई आपसे बात नहीं कर रहा, बाहर की कोई आवाज नहीं आ रहा है, आपके कान के अंदर की ही आवाज आप सुन रहे हो। सीटी जैसे आवाज आ रही है आपके कान के अंदर से, और वो ज्यादा नोटिसेबल हो जाता है जब आपके चारों तरफ का एनवायरनमेंट पूरा शांत हो जाता है, तो आपको वो ज्यादा पता चलता है। तो टिनाइटस एक खुद से एक बीमारी नहीं है, ये एक खुद से एक डिजीज नहीं है, ये बहुत सारे डिजीज का सिम्टम्स हो सकता है। कभी कभी टिनाइटस इतना सॉफ्ट होता है, माइल्ड होता है कि आप उसको इग्नोर करते हो और वो ज्यादा आपके लाइफस्टाइल में ज्यादा फर्क नहीं डालता। लेकिन कभी कभी वो इतना लाउड होता है कि आप कॉन्सेंट्रेट करने में आपको प्रॉब्लम होता है, सोने में प्रॉब्लम होता है, और उसके कारण से पेशेंट को एंजाइटी, डिप्रेशन होता है। तो आगे हम जानते हैं कि टिनाइटस के कारण क्या क्या हो सकते हैं। सबसे मेन कारण होता है एज रिलेटेड हियरिंग लॉस। एल्डरली को जो हियरिंग लॉस होता है सबसे पहले किसी किसी पेशेंट में पहले टिनाइटस के हिसाब से प्रेजेंट करता है। सेकेंड हो गया नॉइज इंड्यूस्ड हियरिंग लॉस, जो कि आजकल यंग पॉपुलेशन में भी बहुत कॉमन हो गया है बिकॉज ऑफ ईयरफोन, ब्लूटूथ डिवाइसेस। थर्ड मोस्ट कॉमन कॉज होता है कान की इंजुरी। कान की इंजुरी में आपकी नर्व डैमेज अगर भी हल्का होता है तो उसमें भी टिनाइटस हो सकता है। कान में अगर वैक्स है या फिर कान के अंदर इंफेक्शन है तो उसमें भी टिनाइटस हो सकता है। कुछ रेयरली, लेस कॉमनली कॉज होते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि वो हमने कभी नहीं देखा या वो होता नहीं है। वो है ब्रेन ट्यूमर, जो कि यूनिलैटरल मतलब एक साइड का टिनाइटस और हियरिंग लॉस के हिसाब से पहले फर्स्ट प्रेजेंट करता है। तो टिनाइटस होता है तो उसको कैसे आगे, कैसे फर्दर, कैसे प्रोसीड करें। पहले तो हिस्ट्री सुने हम पेशेंट का, आपका अच्छे से हम हिस्ट्री सुनते हैं कि आपको कोई नॉइज, आपका एक्सपोजर बहुत ज्यादा है या फिर उसके साथ और कोई सिम्टम्स है, चक्कर आ रहा है, इम्बैलेंस हो रहा है, हियरिंग लॉस है। ये सब सुनने के बाद आपके कान की एग्जामिनेशन करेंगे। कान की एग्जामिनेशन करने के बाद प्योर टोन ऑडियोमेट्री मैंडेटरी है, जो कि आपके ऑडिटरी, आपके सुनाई का नर्व का स्टेटस बताएगा। और उसके बाद और भी कुछ टेस्ट होते हैं जो कि मीनियस डिजीज को पॉजिटिव है कि नहीं, इलेक्ट्रोकॉक्लियोग्राफी, ये सब टेस्ट होता है, वो एडवांस टेस्ट सारे होते हैं। सो आगे बात करेंगे हाउ टू डील विद टिनाइटस। क्या हम टिनाइटस को ठीक कर सकते हैं? तो टिनाइटस जबकि एक डिजीज नहीं है, डिजीज का मैनिफेस्टेशन है, और ये एक्चुअली एक वन ऑफ द सिम्टम्स है जिसको कि हमें भी बहुत मुश्किल पड़ता है इसके साथ डील करने में। तो हम पेशेंट को समझाते हैं कि टिनाइटस जरूरी नहीं है कि हम हमेशा ठीक कर पाए, और इसीलिए हो सकता है कि आपको इसके साथ एडजस्ट करना पड़े और आपकी पूरी लाइफ टिनाइटस के साथ आपको आगे चलाना पड़े। तो इसके लिए कुछ दवाइयां होते हैं, मल्टीविटामिन्स और एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, हम इनिशियली शुरू करते हैं, और हम मना करते हैं नॉइज एक्सपोजर और बहुत ज्यादा ब्लूटूथ वगैरह यूज करना, हेडफोन वगैरह यूज करना। लेकिन टिनाइटस क्योंकि ट्रीट करना बहुत मुश्किल है, तो हम टिनाइटस रिट्रेनिंग थेरेपी के लिए भी पेशेंट को समझाते हैं, जो कि आपके ऑडियोलॉजिस्ट आपको फाइनली बताते हैं कि आप टिनाइटस के साथ कैसे एडजस्ट हो सकते हो। तो ये रहा टिनाइटस के बारे में। तो अगर आप सस्पेक्ट कर रहे हो कि ऐसा कुछ है तो आप एंजाइटी में ना रहे, डिप्रेशन में ना जाएं, हमसे आके सलाह करें, क्योंकि कुछ हेल्प तो हम आपको जरूर कर पाएंगे, नहीं तो हम आपकी टिनाइटस रिट्रेनिंग थेरेपी करके उसके साथ एडजस्ट होने के लिए आपको हेल्प करेंगे। और आगे की अगर जानकारी चाहिए आपको तो आप प्लीज हमें संपर्क करें नीचे दिए गए नंबर से। नमस्कार।